एक गांव में एक पुराना कुआं था जिसे अब कोई इस्तेमाल नहीं करता था। एक दिन एक कबूतरनी ने उस कुएं के किनारे अपने अंडे दिए। कुछ दिनों में उससे प्यारे चूजे निकले। कबूतरनी रोज दाना लाती और अपने बच्चों को खिलाती। एक दिन गांव में काम शुरू हुआ और मजदूरों ने कुआं साफ करना शुरू कर दिया। कबूतरनी जब दाना लेकर लौटी तो देखा कुएं को ढक दिया गया था। वह घबरा गई, अपने बच्चों को ढूंढने लगी। दिन भर आसमान में मंडराती रही, बहुत दुखी हुई। शाम को मजदूरों ने ढक्कन हटाया तो चूजे जिंदा थे। कबूतरनी दौड़कर उनके पास गई, खुशी से चहचहाई। अगले दिन कबूतरनी ने पास के पीपल पेड़ पर नया घोंसला बनाया और आसमान की तरफ देखकर बोली, अब